सावन की पहली बारिश में भीगती है धरती और भीग जाता है एक सुहागन का मन। कोई देख नहीं पाता उस चुनरी के नीचे छुपा आंसुओं का सागर। सावन का महीना था। गांव में हर तरफ हरियाली, मेहंदी, कजरी, गीतों की गूंज। हर आंगन में झूले, लेकिन एक घर के आंगन में खामोशी पसरी थी। वो थी सुगंधा। एक सुहागन जिसकी मांग में सिंदूर तो था, पर दिल में डर, दुख और सवालों का अंधेरा। उसके पति रघु शराबी, बेरोजगार और अक्सर मारपीट करता। लोग कहते, सावन तो सुहागनों का है। हर सुहागन शिवजी से अपने पति की लंबी उम्र मांगती है। सुगंधा भी मांगती थी, पर कामते दिल से। हे शिव शंकर, तुम भी तो पति हो पार्वती के, क्या मेरी गुहार नहीं सुनोगे? उसके आंसू उसके गले में अटक जाते। उसकी सास कहती, रो मत, यही तो भाग्य है औरत का। पति जैसा भी हो, भगवान है। वो चुप रह जाती। सावन की पहली बारिश में वो अकेली छत पे खड़ी भीग रही थी। आंसू बारिश में छुप जाते। भगवान, ये सावन मेरे लिए क्या है? हरा है सब कुछ सिवा मेरे मन के। सावन हर रिश्ते को हरा करता है, लेकिन कुछ रिश्तों की जड़ें ही सड़ चुकी होती हैं। एक दिन रघु घर आया, नशे में चूर। सुगंधा ने खाना परोसा। उसने थाली उलट दी। मेरी किस्मत फूटी है, तभी तुझसे ब्याह हुआ। सुगंधा कुछ नहीं बोली, पर उसके हाथ कांप गए। रात को उसके आंसू बिछौने में भीग गए। अगली सुबह उसने भगवान शिव के आगे दिया जलाया, हाथ जोड़े। शिव जी, तुमने अपनी पत्नी को समुद्र मंथन का हलाहल दिखाया, पर खुद पिया। मेरे हिस्से का हलाल कौन पिएगा? उसकी सहेली आई, सावन का झूला डालने बुलाने। वो बोली, नहीं आऊंगी। क्यों? मेरा मन नहीं है। पर सच ये था कि उसके गालों पर रात की चोट के निशान थे। एक सुहागन की हंसी भीग जाती है उसके आंसुओं में। सावन भी उसे दिलासा नहीं दे पाता। रात को उसने फिर कसम खाई, मैं कुछ करूंगी। शिव की कसम, मैं सब सहूंगी, लेकिन हारूंगी नहीं। सावन की फुहारें हल्की नहीं होती, कभी कभी वो आंधी बन जाती हैं। रघु के अत्याचार बढ़ गए। एक दिन उसने सुगंधा को धक्का दे दिया। वो गिर पड़ी। उसकी सास ने भी कुछ नहीं कहा। सुगंधा ने रात को शिवलिंग पर दूध चढ़ाया। आंखें लाल थीं। शिव जी, मैं अब कायर नहीं रहूंगी। वो पहली बार रघु से लड़ी। तुम मुझे मारोगे, अपनी बीवी को? रघु दंग रह गया, फिर गुस्से में चला गया। गांव में चर्चा, अरे सुगंधा ने रघु को जवाब दे दिया। लोग हंसे, कुछ ने पीठ ठोकी, कुछ ने ताना मारा। सावन में पति से लड़ाई, पाप लगेगा। वो चुप रही, लेकिन उसका दिल अब पत्थर नहीं था, आग थी। सावन के हरियाले में एक औरत के आत्मसम्मान का बीज अंकुरित हो रहा था। कभी कभी बारिश से मिट्टी की खुशबू नहीं आती, बस कीचड़ रह जाता है। सुगंधा के घर में खामोशी थी। रघु 3 दिन तक घर नहीं लौटा। सास सिर झुकाए बैठी, बोली, बहू क्यों नड़ पड़ी उससे? मर्द का गुस्सा सहना चाहिए। सुगंधा का दिल कांप गया। उसने धीरे से कहा, मां, ये सावन है। हर सुहागन झूला डालती है, गीत गाती है, लेकिन मेरे गीत में चीखे हैं। मैं कब तक चुप रहूंगी? सास चुप हो गई। उस रात सुगंधा ने शिवलिंग पर जल चढ़ाया। शिव जी, सब कहते हैं आप भोले हैं, क्या आप सच में सुनते हैं? या मेरी आवाज भी इस बारिश में डूब जाएगी? उसकी आवाज कांपती रही, लेकिन हार नहीं मानी।
जब कोई अपना ही पराया हो जाए तो भगवान की सीढ़ियां ही सहारा बनती हैं। राहुल लौटा और फिर झगड़ा किया। उसने सुगंधा को बहुत मारा। गांव वालों ने सुना, कोई आया नहीं। सुबह होते ही सुगंधा दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई। उसके पैर मंदिर की तरफ चले। शिवजी का मंदिर, सावन का सोमवार। भीड़ थी, औरतें पूजा कर रही थीं। मेरे पति की उम्र लंबी हो, सुखी हो। सुगंधा के होठों से निकला, शिवजी, मेरे पति को सुधर जाने की उम्र दे, मुझे आत्मसम्मान की उम्र दे, मुझे हिम्मत दे। पुजारी ने उसे देखा, बोला, बेटी तुम भी वर मांगो। उसकी आंखें भर आईं। मैं बस शांति मांगती हूं, बस इतनी कृपा कर दो। टूटू नहीं। उसकी मांग में सिंदूर था, लेकिन दिल में आंधी। कभी कभी एक औरत अपनी ही चुनरी को कसम देती है, मैं इसे बेइज्जत नहीं करूंगी। मंदिर से लौटकर सुगंधा ने आंसू पोंछे। घर आई, सास सामने थी। बहू सब्र कर, ये ही औरत का भाग्य है। सुगंधा बोली, मां, अगर ये भाग्य है तो मैं इसे बदलूंगी। उसने अपनी हरी चुंडी उतारी, उसे माथे से लगाया। मैं कसम खाती हूं, सावन की इस चुंडी को इज्जत दूंगी। अब कोई इसे गंदा नहीं करेगा, चाहे कुछ भी हो। सास चुप रह गई। रहू देर रात लौटा, नशे में, चुपचाप। उसने सुगंधा की तरफ देखा, पर उसकी आंखों में डर नहीं था, आंसू नहीं थे, एक ठंडा साहस था। सावन की रातें लंबी होती हैं और उस रात सुगंधा ने एक लंबी लड़ाई की शुरुआत कर दी। कभी कभी औरत की चुप्पी भगवान की सबसे ऊंची पुकार बन जाती है। सुगंधा ने अगले दिन एक नई सुबह को देखा, उसी घर में, उसी आंगन में, लेकिन इस बार उसके हाथों में पूजा की थाली थी और मन में हिम्मत। वो शिव मंदिर गई और इस बार केवल मांगने नहीं, कृपा का धन्यवाद देने। हे शिव, तुमने मुझे अब तक टूटने नहीं दिया, अब मैं संभालूंगी, खुद को भी और घर को भी। प्रभु घर पर था, बीमार पड़ा था, शरीर थका और मन बुझा हुआ। सुगंधा ने पहली बार उसे तानों से नहीं, शिव की तरह शांति से देखा। खाना बनाया पर चुपचाप। रहू ने नजरें झुका ली। जब औरत की आत्मा जागती है, तब पुरुष का विकार कांपने लगता है। गांव की महिलाएं उसे अब सम्मान से देखने लगीं। ये वही सुगंधा है जो कभी सहमी रहती थी, अब तो जैसे सावन का रूप बन गई है। हर सावन हरा नहीं होता, कभी कांटों पर भी झूले झूलने पड़ते हैं। रहू की बीमारी बढ़ती गई। डॉक्टर ने कहा शरीर कमजोर है, शराब छोड़नी होगी। सुगंधा चुप थी, उसने कुछ नहीं कहा। रहू ने पहली बार खुद से बोला, मुझसे गलती हुई। वो रोया। सुगंधा चुपचाप बैठी रही, कंधे पर हाथ रखा। गलती से ज्यादा बड़ी है माफी। उसकी सेवा की, खाना दिया, तेल मालिश की, लेकिन अब दया नहीं, कर्तव्य और आत्मबल से। वो शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाती, प्रभु मैं अब अपने कर्म से पूजा करूंगी, सेवा से शिव को पाऊंगी। सावन का हर दिन उसे और सशक्त कर रहा था। कांटे थे, लेकिन अब वो नंगे पांव चलना सीख चुकी थी। जब पहली बार मन मुस्कुराए तो सावन के सारे बादल जैसे झुक जाते हैं। एक सुबह सुगंधा मंदिर से लौटी, उसके चेहरे पर हल्की मुस्कान थी। रहू उठा, उसकी आंखों में अपराध बोध था, पर आज कोई गाली नहीं थी, कोई नशा नहीं था। वो बोला, मुझे फिर से जीना है, क्या तुम साथ दोगी? सुगंधा ने धीमे से उत्तर दिया, मैंने साथ कभी छोड़ा ही नहीं, बस खुद को ढूंढने गई थी। उसने पहली बार खुद की चुनरी को शीशे में देखा। वो अब गीली नहीं थी, चमक रही थी, सावन की धूप में भीगती हुई। एक सुहागन जब मुस्कुराती है तो उसके माथे का सिंदूर सूरज जैसा चमकता है। कभी कभी भगवान जीवन बदलने नहीं आते, वो इंसान को बदलने आते हैं।
रघु अब बिस्तर पर लेटा सोचता था, मैंने अपनी पत्नी के साथ क्या किया। वो औरत जो मेरे नाम से सुहागन है, मैंने उसका जीवन नर्क बना दिया। सुगंधा चुप थी, लेकिन उसकी चुप्पी अब डर की नहीं, ताकत की थी। वो रोज मंदिर जाती, गांव की औरतें पूछती, तुम अब भी उसके लिए मन्नत मांगती हो? वो मुस्कुरा देती, मैं उसके लिए नहीं, अपने लिए मांगती हूं। मैं टूटू नहीं, इसी का व्रत है। रघु ने एक रात उसे रोक लिया। मुझे माफ कर दो सुगंधा, उसने धीरे से कहा। माफी देने के लिए पहले मैं खुद को जीती हूं। मैं मर चुकी थी, अब दोबारा जन्म लिया है। सावन ने उसे नया जीवन दिया, दर्द में तपाकर उसे सोना बना दिया। एक घर की देहरी पर रखा दीपक सिर्फ तेल से नहीं, भरोसे से भी जलता है। रघु अब शराब नहीं पीता था, उसके हाथ कांपते, नशा छूटने की तकलीफ थी। सुगंधा ने उसे सहारा दिया, दवाई दी, खाना दिया, पर अब वो दया नहीं दिखाती, सिर्फ हिम्मत देती। रघु देखो, सावन है, लोग शिव को जल चढ़ाते हैं, तुम अपने गुस्से और शराब को चढ़ा दो। रघु उसकी आंखों में देखता, वो आंखें अब नम नहीं थी, मजबूत थी। गांव में लोग बातें करते, देखो सुगंधा के घर में दीपक फिर से जल उठा है। वो सिर झुका लेती, पर मन ही मन शिव को धन्यवाद कहती। सावन की बारिश ने उनके आंगन की गंदगी धो डाली थी, अब वहां हरियाली उगने लगी थी। जब दर्द पीछे छूट जाए तो जिंदगी फिर से झूला झूलने लगती है। गांव में झूले पड़ गए, कजरी गीत गूंजने लगे। सुगंधा ने पहली बार झूले की रस्सी हाथ में ली। रघु धीरे से बोला, तुम्हारे साथ झूला झूल सकता हूं? वो कुछ देर चुप रही, फिर सिर हिलाया। गांव की औरतें देखती रहीं। वो जोड़े में झूला झूल रहे थे, बिना कहे सब समझ गए। उसकी सास ने भी आंखें पोंछी, मेरी बहू ने इस घर को बचा लिया। सुगंधा मुस्कुरा दी, मैंने खुद को बचाया मां, तभी घर बचा। सावन के झूले सिर्फ पेड़ों पर नहीं पड़ते, रिश्तों पर भी पड़ते हैं। औरत जब हार मानने की कसम छोड़ दे, वही उसकी असली पूजा होती है। सुगंधा ने सावन के अंतिम सोमवार का व्रत रखा। रघु ने पूछा, किसके लिए व्रत रखती हो अब? वो मुस्कुराई, अपने लिए। वो शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाकर बोली, हे शिव, मैं तुम्हारे जैसी शक्ति चाहती हूं, जहर पीकर भी सबको अमृत देने की। रघु दूर से देखता रहा, उसकी आंखें भर आईं। पहली बार उसने भी मंदिर की सीढ़ी पर सिर झुकाया। उसने कहा, शिवजी, मुझे मेरी बीवी जैसा इंसान बना दो। सावन के व्रत ने दोनों को बदल दिया। एक ने खुद को पाया, दूसरे ने खोया हुआ इंसानियत पाई। हर बारिश मिट्टी को भिगोती है, लेकिन आखिरी बारिश मिट्टी को उपजाऊ भी बना देती है। गांव में सावन की आखिरी फुहार पड़ी। सुगंधा आंगन साफ कर रही थी। रघु ने आकर उसके हाथ से झाड़ू ले ली। मैं भी करूंगा। सास देखती रही, बोली, आज मेरा घर सच में पावन हो गया। सुगंधा ने मां के पांव छुए। मां, आशीर्वाद दो, इस आंगन में फिर कभी गालियां न गूंजे, बस गीत गूंजे। रात को रघु ने उसके सामने हाथ जोड़ दिए। सुगंधा, मुझे माफ कर दो, मैंने तुझे मारा, रुलाया, तोड़ा। उसने उसके हाथ पकड़ लिए। माफी से बड़ा कोई वरदान नहीं। तूने मांगा, मैंने दिया। सावन की आखिरी बारिश ने दोनों के मन की मिट्टी को उपजाऊ बना दिया था। हरियाली तीज सुहागिनों का पर्व है, पर असली सुहाग वो है जो मन की इज्जत करे। गांव में हरियाली तीज आई। सुगंधा ने नई हरी साड़ी पहनी, वही जो कभी आंसुओं से भीगती थी। रघु ने उसके बालों में फूल लगाए। तुम मेरी पत्नी नहीं, देवी हो।
सुगंधा ने कहा, नहीं रघु, मैं सिर्फ एक औरत हूं जो अपनी इज्जत चाहती थी और अब मिली है। उसने उसकी मांग में सिंदूर भरा। इस बार कोई डर नहीं था, कोई जिद नहीं थी, सिर्फ सम्मान था। गांव की औरतें गाने गा रही थीं, मेरी चुनरिया भीगी रे सावन में। सुगंधा ने भी गाया, पर अब उसके सुर कांपते नहीं थे। सावन ने उसके आंसुओं से चुनरी भिगोई और उसे इज्जत से सुखा भी दिया। जब दर्द की मूरत खड़ी हो तो हिम्मत की पूजा करनी पड़ती है। सुगंधा अब गांव में मिसाल बन गई थी। औरतें उसके पास आती, बहन तूने कैसे सहा सब? वो कहती, मैंने सहा नहीं, मैंने लड़ा। सबसे पहले अपने डर से। रघु भी गांव के चौपाल में बैठता, मैंने अपनी बीवी से सीखा, औरत की इज्जत करना ही मर्द का धर्म है। सावन के आखिरी सोमवार को सुगंधा ने शिवलिंग पर जल चढ़ाया। हे भोलेनाथ, इस सावन में आपने मुझे नई सोच दी। अगले सावन तक मैं इसे और मजबूत करूंगी, कसम है। सावन ने उसके मन में बदलाव का बीज बो दिया था, जो हर मौसम में पनपेगा। कभी कभी सबसे मुश्किल होता है समाज की नज़र में बदलना। कुछ लोग ताना भी मारते। अब तो रघु का माथा टिकाने आ गया। सुगंधा ने जादू कर दिया लगता है। सुगंधा सुनकर मुस्कुरा देती, हाँ, मैंने अपने आंसुओं का जादू किया और उसकी आत्मा बदल दी। रघु अब उसकी हर बात मानता नहीं था, पर सुनता जरूर था। वो दोनों बहस भी करते, लेकिन गालियां और हाथ नहीं चलते। सुगंधा ने कहा, रिश्ता टूटे नहीं पर झुके भी नहीं, यही हमारा नियम होगा। सावन का मतलब बस हरियाली नहीं, रिश्तों में बराबरी भी। एक माँ का आशीर्वाद वो छतरी है जो हर बारिश में बचाती है। सुगंधा की सास बीमार पड़ गई। सुगंधा ने सेवा की, सिर दबाया, दवा दी। सास ने कांपती आवाज में कहा, बहू, तुझसे बहुत अन्याय हुआ, फिर भी तूने मेरा बेटा और घर संभाला। सुगंधा की आंखें भर आईं। मां, मैंने अपने भाग्य को संभाला, तभी घर बचा। सास ने आशीर्वाद दिया, सदा सुहागन रहो और सदा सम्मान पाओ। रघु भी सिर झुकाए खड़ा था। उसकी आंखों में पछतावा था और प्रेम भी। सावन की बारिश में मां के आशीर्वाद ने रिश्तों की मिट्टी को और उपजाऊ कर दिया। जब दुख बीत जाता है तो उसके निशान भी कहानी बन जाते हैं। गांव में सावन का आखिरी उत्सव था। हरियाली गीत औरतें गा रही थीं, मेरी चुनरिया भीगी रे सावन में। सुगंधा भी गाने लगी। आवाज भरी थी पर टूटी नहीं। रघु ने उसका हाथ पकड़ लिया, तेरी चुंडी अब भीगी नहीं है, हरी है, इज्जत से महक रही है। लोग तालियां बजा उठे। इन दोनों ने सावन का मतलब ही बदल दिया, प्रेम और इज्जत। सुगंधा की आंखों में चमक थी। सावन मुझे डराता था, अब जीना सिखाता है। सावन ने उसके दर्द को गीत बना दिया था। असली पूजा वही है जो इंसान को बदल दे। सावन बीत गया, बारिश थम गई। आंगन में धूप थी और हरियाली महक रही थी। सुगंधा ने मंदिर में दिया जलाया। हे शिव, इस सावन में तुमने मुझे हरा नहीं, मजबूत बनाया। रघु ने पीछे से कहा, अब मैं तुम्हारा साथ नहीं, तुम्हारा बराबर बनूंगा। उसने सिर झुकाकर कहा, यही मेरी पूजा थी और यही तुम्हारा प्रसाद। गांव में कहावत चल पड़ी, जिसके घर में सावन की भीगी चुनरी हो, वहां इज्जत और प्रेम ही बरसता है। सावन का अंत हुआ, पर सुगंधा की कहानी लोगों के दिलों में हमेशा के लिए बस गई।
दोस्तों, अगर ये कहानी आपके दिल को छू गई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। अपनी राय हमें कमेंट में बताएं। आपकी हर एक टिप्पणी हमारे लिए अनमोल है। और अगर आप ऐसी ही दिल छू लेने वाली कहानियां रोज सुनना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। आपके एक शेयर से ये कहानी और लोगों तक पहुंचेगी। अपने दोस्तों और परिवार के साथ जरूर शेयर करें। शिव भोलेनाथ सबका जीवन सुखमय करे। जय भोलेनाथ। हर हर महादेव।